गे ने। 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 पंतप्रधानांच्या नेतृत्वाखाली उच्चस्तरीय समितीने सेवानिवृत्त आय एस अधिकाऱ्यांना मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार देखील आहेत त्यांच्या सोबत त्यांनी निवडणूक आयुक्तपदी दोन आय एस अधिकाऱ्यांची सेवानिवृत्त निवड केली आहे त्याच्यामध्ये एक आहेत ज्ञानेश कुमार आणि दुसरे आहेत कुठे काय निवड केली तर मी काय करू चुनाव आहे आपणे आपण लोक बुठायंगे निवडणुका आहेत निवडणुका आहेत निवडणुका पूर्णपणे ताब्यात घेण्याचा हा प्रयत्न आहे जिंकण्याची खात्री नसल्यामुळे निवडणूक यंत्रणा ताब्यात घ्यायची असेल तर सगळ्यात आधी निवडणूक आयोग ताब्यात घ्यावा लागतो आणि निवडणूक आयोगावर आपले होयबा नेमावे लागतील त्यानुसार जर हा निर्णय झाला असेल तर त्यात आश्चर्य वाटण्यासारखं काय आहे घटनात्मक पद्धतीने ही निवड झालेली नाही घटनात्मक पद्धतीने चुनाव निवडणूक आयोग काम करत नाही हे अलीकडच्या त्यांनी घेतलेल्या निर्णयामुळे स्पष्ट झालेलं आहे आता जे दोन निवृत्त सनदी अधिकारी निवडणूक आयोगावर आचारसंहिता लागण्याच्या काही तास आधी मोदी सरकारने नेमलेले आहेत त्यांच्याकडून या देशाच्या जनतेला आणि लोकशाहीला कोणतीही विशेष अपेक्षा नाही सर गोयल ने जिस तरह से रेजिग्नेशन दिया इलेक्शन कमीशन और उसके बाद दो अधिकारियों को है कि चुनाव यंत्रणा पूरे अपने कब्जे में लेने का ये प्रयास है दस साल से हो रहा है चुनाव आयोग आयो की निष्पक्षता निस, के ऊपर हमेशा मोदी सरकार के रहते हुए सवाल उठाए गए अगर भारतीय जनता पार्टी को चुनाव कब्जे में लेना है जितना नहीं है कब्जे में लेना तो सबसे पहले चुनाव आयोग कब्जे में लेना होगा और चुनाव आयोग में यस बॉस यस सर वाले जो उनके लोग हैं उनको अपॉइंटमेंट करना होगा। चुनाव आयोग दस साल से कानून संविधान के आधार पर नहीं चल रहा है एक आदेश से चल रहा है बीजेपी लॉबी चला रही है दो निवृत्त तो अधिकारी को आप चुनाव आयुक्त के तौर पर अपॉइंट किया है उनसे कोई हम उम्मीद नहीं रख ना हमारा लोकतंत्र ना हमारा देश तो मुंबई इलेक्टोरल लॉबिंग करने पॉलिटिक्स हो रहा है अभी बीजेपी के पास छह करोड़ का फंड है इलेक्टोरल बॉन्ड्स का और एक कंपनी है फ्यूचर गेमिंग गी, एंड होटल सॉल्यूशंस उन्होंने परचेज किए हैं तेरह करोड़ से भी ज्यादा सबसे ज्यादा इलेक्ट्रल बॉन्ड्स ये जो गेमिंग और गैबलिंग कंपनी ने परचेज किए हैं और ये बॉन्ड्स किसको दिए है सबको मालूम है फिर भी छत्तीसगढ़ में जब चुनाव हो रहा था तो वहां के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के ऊपर इसी मामले में रेड हो गई गेमिंग एप्स के मामले में मालूम है ना लेकिन यही गेमिंग एप्स गेमिंग कंपनी कंपनी तेरह हजार करोड़ के इलेक्ट्रल बॉन्ड्स खरीदते हैं और वो इस देश के सत्ताधारी पार्टी के खाते में वो पैसा जाता है मेगा इंजीनियरिंग अब देखिए मेगा इंजीनियरिंग को कितना कॉन्ट्रैक्ट मिला है बीकेसी में बुलेट ट्रेन का कॉन्ट्रैक्ट हो या और कोई कॉन्ट्रैक्ट हजारों करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट देकर उनसे सैकड़ों करोड़ का इलेक्ट्रल बॉन्ड्स खरीदा गया है लिया गया है ये जो गेमिंग और गैबलिंग कंपनी ने परचेस किए हैं, और ये बॉन्ड्स किसको दिया है सबको मालूम है फिर भी छत्तीसगढ़ में जब चुनाव हो रहा था तो वहाँ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के ऊपर इसी मामले में रेड हो गई गेमिंग एप्स के मामले में मालूम है ना लेकिन यही गेमिंग एप्स गेमिंग कंपनी कंपनी तेरह हजार करोड़ के इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स खरीदते हैं और वो इस देश के सत्ताधारी पार्टी के खाते में वो पैसा जाता है मेगा इंजीनियरिंग अब देखिए मेगा इंजीनियरिंग को कितना कॉन्ट्रैक्ट मिला है बीके में बुलेट ट्रेन का कॉन्ट्रैक्ट हो या और कोई कॉन्ट्रेक्ट हजारों करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट देकर उनसे सैकड़ों करोड़ का इलेक्ट्रल बॉन्ड्स खरीदा गया है लिया गया है आ, पाकिस्तान की कंपनी है उसमें ये पाकिस्तान की कंपनी यहाँ इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीदी करती है और बीजेपी के खाते में पैसा जाता है इसलिए ऐसी बहुत कंपनियां है जिसके ऊपर ईडी सीबीआई ने रेड्स की है एक्शन ली है और उनका पैसा इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स के माध्यम से राजनीतिक दलों के खाते में जाता है खास करके जो सत्ता अधार उनके खाते में जाता है तो प्रधानमंत्री जी का जो न खाऊंगा न खाने दूंगा का जो नारा है वो तो कहाँ जाता है एक उद्योगपति प्रधानमंत्री से मिलता है दूसरे दिन इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स खरीद कर भारतीय जनता पार्टी के खाते में पैसा जाता है भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा सूत्र कोई होगा तो प्रधानमंत्री कार्यालय पीएम केयर फंड यही लोगों ने पैसा दिया है इसलिए तो नाम नहीं सामने दे रही लाखों करोड़ जमा हुए पीएम केयर जो तो प्राइवेट फंड है और बताया गया कि ये सरकारी फंड है ये प्रधानमंत्री कार्यालय का फंड है लेकिन ये पूरी तरह से प्राइवेट ट्रस्ट प्राइवेट फंड है उनको भी यही लोगों ने पैसा दिया है इस देश के इतिहास का ये सबसे बड़ा घोटाला सबसे बड़ा स्कैम है और मोदी सरकार को प्रधानमंत्री मोदी को अगर नैतिकता होगी तो एक दिन में एक दिन भी वो सत्ता पर नहीं रहेंगे अगर नैतिकता के आधार पर बात करें तो आप सभी कंपनी देखिए उसमें से लगभग 350 कंपनी कंपनियां ऐसी है जिसके ऊपर केंद्रीय जांच एजेंसी ने रेड्स की और जिनके ऊपर रेड्स होनी चाहिए एक्शन होनी चाहिए उनके ऊपर रेड्स नहीं हुए वो लोगों का चंदा भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में चला गया मुंबई नॉर्थ ईस्ट सीट के लिए अभी शरद पवार एक्शन के जो लीडर्स है उन्होंने मीटिंग की थी शरद पवार के साथ एनसीपी को दी जाए कहीं ना कहीं आप भी वो सीट के ऊपर आए कर रहे कौन सी सीट ये सीट जहां मैं खड़ा हूँ यही सीट है मुझे मालूम नहीं उस बारे में लेकिन न आज मीटिंग है शाम को आज आप शाम को बैठेंगे वेणुगोपाल जी आ रहे हैं शरद पवार साहब भी आएंगे और मुझे लगता है लगभग सभी मामले सवाल हो गए हैं सुलझा गए हैं मुंबई की जो सीटें हैं उसके बारे में कोई डिस्प्यूट नहीं है महाराष्ट्र की एक दो सीटें होगी उसके बारे में शायद चर्चा हो सकती है लेकिन सीट शेयरिंग लगभग पूरा हो शाव़िकर शाव़िकर बोल गया मुझे लिए नहीं आज की के लिए। लिए। प्रकाश आंबेडकर जी की मीटिंग को प्रकाश आम्बेडकर जी हमारे महाविकास आघाड़ी के सदस्य है पहले वाले मीटिंग में प्रकाश जी आए थे आज जो हम बैठे हैं कांग्रेस एनसीपी में थोड़ी बहुत जो बातें चल रही है उसके ऊपर चर्चा होगी हमने वंचित बहुजन आगाड़ी को एक प्रस्ताव दिया है कौन सी सीट मुंबई ये सीट जहां मैं खड़ा हूँ यही सीट है मुझे मालूम नहीं उस बारे में लेकिन न आज मीटिंग है शाम को आज हम शाम को बैठेंगे वेणुगोपाल जी आ रहे हैं शरद पवार साहब भी आएंगे और मुझे लगता है लगभग सभी मामले हो गए हैं हैं गए है। मुंबई की जो सीटें हैं उसके बारे में कोई डिस्प्यूट नहीं है महाराष्ट्र की एक दो सीटें होगी इसके उसके बारे में शायद चर्चा हो सकती है लेकिन सीट शेयरिंग लगभग पूरा हो गया प्रकाश आम्बेडकर अच्छा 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 जी की मीटिंग को प्रकाश आम्बेडकर जी हमारे महाविकास आघाड़ी के सदस्य है पहले वाले मीटिंग में प्रकाश जी आए थे आज जो हम बैठे हैं वो कांग्रेस एनसीपी में थोड़ी बहुत जो बातें चल रही है उसके ऊपर चर्चा होगी हमने वंचित बहुजन आघाड़ी को एक प्रस्ताव दिया है, चार सीट चार जगह का अब उनको विचार करना है उसके ऊपर उनको विचार करके आना है कि ये चार सीट हमने जो प्रस्ताव दिया है जो उनने मांगी थी हमसे जब तक उनका प्रस्ताव के ऊपर उनकी चर्चा पार्टी में नहीं होती तब तक हम क्या चर्चा करेंगे लेकिन प्रकाश आंबेडकर हिशेबी आम्हाला लक्ष चर्चा करेंगे कोणी कोणाला पाडत नाही हे पाडापाडीचं भूत कोणाच्या मानगुटीवरती का बसतंय मला माहित नाही महाविकास आघाडीमध्ये कोणीही कोणाला पाडापाडी करणार नाही आम्हाला भाजपला पाडायचं आहे आम्हाला हुकुमशाहीला पाडायचं हे प्रकाश आंबेडकर साहेबांना माहिती आहे आजची बैठक महाविकास आघाडी म्हणून होत नाही किंवा काँग्रेस आणि राष्ट्रवादीमध्ये एखाद दुसऱ्या जागेवरून काही चर्चा होत आहे किंवा शिवसेना आणि काँग्रेसमध्ये एखाद दुसऱ्या जागेवरून काही चर्चा बाकी आहे त्या होत आहेत आणि त्या एकत्र होत नसून स्वतंत्रपणे होत आहेत उद्या जर आम्हाला असं वाटलं की प्रकाश आंबेडकर आणि आमच्यात काही चर्चा करणं गरजेचं आहे त्या आम्ही व्यक्तिगतरित्या स्वतंत्रपणे करू वंचित बहुजन आघाडीला आम्ही चार जागांचा प्रस्ताव हो, त्यांच्या समोर ठेवलेला आहे आणि त्या चार जागा त्यांनी जे जा आम्हाला यादी दिली होती सत्तावीस जागांची त्यातल्या चार जागां आणि त्या चार जागांवरती आता वंचित बहुजन आघाडीच्या नेत्याने निर्णय घ्यायचा आहे आणि त्यांनी आम्हाला कळवायचं चा। आहे या चार संदर्भात त्यांची भूमिका काय आहे याच्यामध्ये बोलवण्याचा न बोलवण्याचा मान सन्मानाचा प्रश्नच येत नाही आम्ही कोणाला एकमेकांना निमंत्रण देऊन बोलवत नाही महाविकास आघाडी हे कुटुंब आहे प्रत्येकानं कधी येऊन त्या बैठकीत किंवा आमच्या चर्चेत सामील होऊ शकता समाज माध्यमातून ट्विटरवरून फेसबुकवरून कोणत्याही आघाडीच्या जागा वाटपाची चर्चा कधीच केली जात नाही आम्ही करत नाही आपण पाहिलं असेल वेळी आपली भूमिका अजिबात बैठकींचा सिलसिला सुरू नाही काल आम्ही सगळे चांदवडला राहुल गांधी यांच्या मेळाव्यासाठी गेलो तिथे आमची शरद पवार साहेब राहुल गांधी चर्चा झाली काही विषयांवर त्या चर्चे संदर्भात अंमलबजावणीसाठी काही गोष्टी आहेत त्यासाठी आम्ही आज एकत्र तो सर वन नेशन वन इलेक्शन को लेके रिपोर्ट हाँ, सबमिट की गई है प्रेसिडेंट हर बार बीजेपी जो है वो परिवारवाद के ऊपर बात करती है पर तो महाराष्ट्र में बीस में से नौ सीट जो है वो ऐसी फैमिलीज को तो दी गई जिनके खुद के सक्सेस है ये बात सही है ना आप मुंबई में देखिए आप महाराष्ट्र में देखिए कोई किसी का बेटा है कोई किसी के बेटे है कोई किसी की भतीजी है आ? पीयूष गोयल के पिताजी बीजेपी के से बड़े नेता थे तो के में सी है, वो को जिनकी ये बात सही है ना आप मुंबई में देखिए आप महाराष्ट्र में देखिए कोई किसी का बेटा है कोई किसी के बेटी है कोई किसी की भतीजी है पीयूष गोयल के पिताजी बीजेपी के टेजर से बड़े नेता थे वाद और कितने नाम बहुत नाम सर बहुतुतीतील आमदारांना भाजपकडून धडा घ्यावा लागत शिंदे आणि अजित पवार भाजपकडून मुद्दे येत आहेत त्यात नवीन काय आहे शिंदे किंवा अजित पवारांच्या गटाला जे बोलायचं आहे जे सांगायचं आहे त्याचं स्क्रिप्ट हे संघ कार्यालयातून येतो किंवा भाजपच्या कार्यालयातून येतो यात नवीन असं लपून असं काहीच राहिलेलं नाही ते कुठे स्वतःच्या स्वतःची भाषा आहेत तसं असत तर त्यांनी शरद पवार यांच्यावरती अत्यंत घानाट्या शब्दामध्ये टीका केली नसती हे भाजपचं धोरण आहे संघाचं धोरण आहे आणि ते अजित पवार व्यक्त करत आहेत रिपोर्ट आहे रिपोर्ट सामने आणे सभी तो पार्टी से चर्चा होने दो अब 2024 में तो नहीं होने जा रहा है ना वो आगे की आगे, सो, आगे सोचेंगे शाह का बयान आया कि उद्धव ठाकरे अपना स्टैंड क्लियर करें सी, सी ए, ए एक सबसे पहले अमित शाह अपना स्टैंड क्लियर करे पुलवामा क्यों हुआ उसके लिए जिम्मेदार कौन है उसका राजनीतिक फायदा किसने लिया सबसे पहले अमित शाह ये स्टैंड क्लियर करे कश्मीरी पंडितों की घर वापसी कब होगी आप विदेशों विदेशी जो लोग हैं हमारे उनकी घर वापसी के बात करते हो लेकिन कश्मीरी पंडित जिनके ऊपर आपने वोट मांगे हैं तीन सौ सत्तर का नारा दिया था हटाने का उनकी घर वापसी क्यों नहीं हो रही है वो आप पहले जवाब दीजिए मणिपुर के लोग जो हमारे देश का हिस्सा है अपना घर बार छोड़कर भाग रहे हैं अपने यहाँ ही निर्वासित हो रहे हैं उनको आप कब सहारा दोगे आँ

अजिबात नाही जे गद्दार गेले ते आमच्यासाठी मेले जे राहिले मावळे त्यांनी संघर्ष करून लढून तुरुंगवास होऊन आमच्या हा पक्ष उद्धव ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखालचा पक्ष जिवंत ठेवला वाढवला आणि आता आम्ही जिंकण्याच्या मार्गावर आहोत आणि त्या गद्दारांशिवाय आम्ही हा पक्ष आता उभा केला गेला दीड दोन वर्षामध्ये त्याच्यामुळे गद्दारांच्या संदर्भात हे दरवाजे उघडे नाही आज आणि शरद पवार हे उपस्थित राहणार त्याचबरोबर उद्धव ठाकरे राहणार कोणते मुद्दे नाही आहेत ही एक औपचारिक बैठक आणि यापुढे कोणती बैठक होणार नाही शेवटचा आज करोनाचं काम चालू आहे या दिवस ती झाली तर आम्ही लवकरच त्या संदर्भात घोषणा करू दो रूपये पेट्रोल डीजल का भाव कम किया है अभी केंद्र सरकार ने किस तरह से देखने का क्या, क्या है दो रुपया में क्या होता है चुनाव है तो जनता के मुंह पर दो रुपया मार दिया लाखों करोड़ रुपया पहले जनता के पॉकेट से वसूला है आ? उसका क्या है जब मनमोहन सिंह की सरकार थी तो सिलेंडर चार सौ रुपया था अब ग्यारह सौ रुपया है अब दो रुपया कम कर दिया उससे क्या होता है वैसा ही डीजल पेट्रोल का है मराठी so, माझ्या so, so. <laughs>